दोस्तों जो लोग इस चैलेंज में पास होगा उसे आईफोन मिलेगा। दोस्तों तभी एक लड़का धोरा खींचता है, वह फेल हो गया। तभी एक लड़की की बारी आती है, वह भी लड़की फेल हो जाती है। दोस्तों तभी एक आदमी का बारी आता है और वह जैसे धोरा खींचता है उसे पैसा मिल जाता है और वह खुश हो जाता है। दोस्तों आगे जानने से पहले वीडियो को लाइक कर देना और जो लोग भोलेनाथ से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों तभी वह लड़का दोबारा भी धोरा खींचता है, वह फिर भी फेल हो जाता है। दोस्तों जैसे एक आदमी का बारी आता है और वह जैसे धोरा खींचता है उसके में आईफोन पड़ जाता है और वहीं पर खुशी से कूदने लगता है।